फ्रेंड्स, वेलकम करता हूँ आपको हमारे चैनल पर। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपको बताऊँगा कॉकटेल्स की ब्रीडिंग केजेस में, ब्रीडिंग प्रोग्रेस केजेस। तो फ्रेंड्स, इसने 3 अंडे दिए हैं और ये अभी मैंने जोड़ा लगाया है, ये अभी अंडे देगा इंशाल्लाह। और इसने अभी बच्चे निकाले हैं, इसकी अभी अंडों पे आ गई है मादा, ये अंडे देने वाली है ये। और इसने भी माशाल्लाह से अभी 3 बच्चे निकाले हैं और इसकी मादा अंडों पे बैठी हुई है। देखते हैं। जी बिल्कुल अंडों पे ही बैठी हुई है। अभी मैं सफाई कर रहा था तो ये बाहर निकल गए डर के। ये तो माशाल्लाह से मेरा बहुत ही पुराना जोड़ा और वीआईपी जोड़ा है। और इसके भी देखते हैं हम ज़रा। तो ये जोड़ा भी मेरा ख्याल है अंडों पे बैठा हुआ है। तो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना ना भूलें। कोई भी बात पूछनी है मुझसे कमेंट्स में पूछें। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।